पहले हम अदरक लहसुन का पेस्ट प्याज डालते हैं। अब इसमें हमने गिरी हरी मिर्च। ये हमारे रात के बच्चे चावलों को हम फ्राई कर रहे हैं बच्चों के लिए। इसमें हमने डाली सोयाबीन। इसमें डाले हमने टमाटर और हमने इसे 2 मिनट के लिए रख दिया। अब हमने इसमें चावल डाल दिए। दो मिनट बाद हमने इसमें मसाले डाल दिए हैं, नमक और मिर्च, क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं इसलिए हम ज़्यादा कुछ नहीं तीखा